हो चल बड़ी अजीब सी और घटिया सी पैकिंग के साथ ये हो रहा है अनबॉक्स। ये वो हेड राइडर नोवा और ये है इसको फटाक से खोलते हैं। ये इसके अंदर इसका लुक काफ़ी वेटली है। सेकंड ओपन करते हैं। ये रहा बहुत ही लाइट वेट है। चलो फिलहाल अभी तो लाइट है नहीं, चेक करके देखो। और ये कुछ इस तरह चलो